खांसी कितने प्रकार के होते हैं? तो 4 प्रकार के होते हैं। पहला होता है जिससे तीव्र खांसी, अचानक शुरू होती है और 2 से 3 सप्ताह तक रहती है। दूसरा का अर्ध तीव्र खांसी, वह जो संक्रमण होने के बाद भी बनी रहती है और तीव्र 3 से 8 सप्ताह तक कंटिन्यू रहती है। तीसरा होता है पुरानी खांसी, ये क्या होता है कि 8 सप्ताह से अधिक समय तक रहती है और लंबे समय तक रहने वाली खांसी को लगातार खांसी भी कहा जाता है। चौथा होता है दुर्द्यम्य खांसी, एक पुरानी खांसी जिस पर उपचार का कोई असर नहीं होता है, उसको क्या बोलते हैं? दुर्द्यम्य खांसी। खांसी 4 प्रकार का होता है, ठीक है।